सुनिए अब कुछ कविताएं काव्य संग्रह मयूर पंख ख्वाहिशों। इसी शीर्षक से कविता है मयूर पंख ख्वाहिशों के। राग यमन पर जब खिलने लगती है पीत वर्णी कुमुदनी सरोवरों में, तब मयूर पंख ख्वाहिशों के हो जाते हैं सतरंगे। हटीला मन तिम्रांचल को चीरता भरने लगता है उड़ान अनंत आकाश में तोड़ने लगता है। असंख्य सितारे मधोस होने लगता है मलय पवन के मंद झकोरों से। पैरों की थिरकन जुम्बिस करने लगती है कुतुब मीनार को छूने की। हाथ फैलाकर समेट लेना चाहते हैं प्रकृति के अनंत उपहार। आंखों में टिके हजारों सवाल खोजते हैं उत्तर। भावनाओं से भरे शब्द ढूंढने लगते हैं अर्थ। हाथ फैलाकर समेट लेना चाहते हैं प्रकृति के अनंत उपहार। आंखों में टके हजारों सवाल खोजने लगते हैं उत्तर। भावनाओं से भरे शब्द ढूंढने लगते हैं अर्थ। शब्द कोशों में तब सृजित होती हैं असंख्य मयूर पंखी कविताएं। ज्वन छुए फलक पर अनेकों संदर्भों को उठाती विशाल विशाल काय होती सीमाहीन इच्छाएं। जब तोड़ देती हैं ठहराव के बांध मतने लगती हैं अंतर। तब मयूर पंख ख्वाहिशों के थाम लेते हैं इच्छाओं। तब सृजित होती हैं असंख्य मयूर पंखी कविताएं। जो अनछुए फलक पर अनेकों संदर्भों को उठाती विशाल विशाल काय होती सीमाहीन इच्छाएं। जब तोड़ देती हैं ठहराव के बांध मतने लगती हैं अंतर। तब मयूर पंख ख्वाहिशों के थाम लेते हैं इच्छाओं का दामन। इसी संग्रह से मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है आगाह। रिश्तों की दीवारों पर ये कैसे पैबंद हैं। रिश्तों की दीवारों पर ये कैसे पैबंद हैं। ये किसने शक्ल अख्तियार कर ली है सींगों से। ये उम्मीद के गलियारे में कैसा लहू टपक रहा है। बदरंग आशाएं गुहारे मारती किसे बुला रहे। रिश्तों की दीवारों पर ये कैसे पैबंद हैं। ये किसने शक्ल अख्तियार कर ली है सींगों से। ये उम्मीद के गलियारे में कैसा लहू टपक रहा है। बदरंग आशाएं गुहारे मारती किसे बुला रहे। कौन है उधर, कौन है उधर जिसे मैं अपना कह सकूं। माँ का आँचल आज इतना छोटा क्यों है। पिता के स्नेह पर ताला क्यों है। कौन है उधर, कौन है उसे जिस उधर जिसे मैं अपना कह सकूं। माँ का आँचल आज इतना छोटा क्यों है। पिता के स्नेह पर ताला क्यों है। भाई भाई ने तो अपना रक्षा कवच ही उतार फेंका है। तो क्या मैं विरोध के दो शब्द भी ना बोलती। बोलो कब तक यूं ही अधमरी की जाती। तो क्या मैं अपने निचोड़े हुए लहू का हिसाब भी ना मांगती। तो क्या मैं विरोध के दो शब्द भी ना बोलती। बोलो कब तक यूं ही अधमरी की जाती। तो क्या मैं अपने निचोड़े हुए लहू का हिसाब भी ना मांगती। देखो माँ मैं वही तो कर रही हूँ आज तक जो तुमने कहा था विदाई के समय। कि बेटी की डोली पिता के घर से उठती है और अर्थी पति के दरवाजे से। देखो माँ मैं वही तो कर रही हूँ आज तक जो तुमने कहा था विदाई के समय। कि बेटी की डोली पिता के घर से उठती है और अर्थी पति के दरवाजे से। तेरे शब्दों की गांठ अपने आंचल में बांध सह रही थी दर्द से। तेरे शब्दों की गांठ अपने आंचल में बांध सह रही थी दर्द सभी। मैं नहीं गिराऊंगे कतरा आंसू का भी माँ। मैं नहीं गिराऊंगे कतरा आंसू का भी माँ। पर इस सच को तुम्हें भी ना भूलने दूंगी। देखो माँ मेरी चमड़ी से टपकता लहू। गिनो मेरी सांसें माँ। मत देना मेरी छोटी बहनों को इन शब्दों की दुहाई। देखो माँ मेरी चमड़ी से टपकता लहू। गिनो मेरी सांसें माँ। मत देना मेरी छोटी बहनों को इन शब्दों की दुहाई। अरे माँ मैं तो आज भी ना बोलती पर चिता पर जलने से पहले तुझे बताने आई हूँ। कि रिश्तों की आड़ में रोज जिंदा चिता पर जल रही थी मैं। अरे माँ मैं तो आज भी ना बोलती पर चिता पर जलने से पहले तुझे बताने आई हूँ। कि रिश्तों की आड़ में रोज जिंदा चिता पर जल रही थी मैं। आज मौत की अंतिम सांस पर अपनों का कांधा मांगने आई हूँ। आज मौत की अंतिम सांस पर अपनों का कांधा मांगने आई हूँ। इसी संग्रह की तीसरी कविता का शीर्षक है मैं कृष्ण हूँ तुम्हारा। उसने कहा मैं मीत हूँ तुम्हारा। धड़कने मचलने लगी। उसने कहा
मैं मीत हूँ तुम्हारा धड़कने मचलने लगी। उसने कहा मैं गीत राग विराग हूँ तुम्हारा अरमान गुनगुनाने लगे। भीगने लगी रूह मंदिम रोशनी की झरती मधुरता में, द्रवित मन मयूर नाचने लगा भूल कर अपनी पंडिती। उसने कहा मैं मीत हूँ तुम्हारा धड़कने मचलने लगी। उसने कहा मैं गीत राग विराग हूँ तुम्हारा अरमान गुनगुनाने लगे। भीगने लगी रूह मंदिम रोशनी की झड़ती मधुरता में, द्रवित मन मयूर नाचने लगा भूल कर अपनी पंडिती। उसे नहीं पता कि प्रेम की तपस में कुंदन बन जाना ही सच्चा समर्पण। उसे नहीं पता कि प्रेम की तपस में कुंदन बन जाना ही सच्चा समर्पण है। मगर उसके पहले न जाने कितनी अग्नि परीक्षाएं जलाती हैं प्रेम में पगे न जाने कितने जिस्मों को। उसने कहा मैं कृष्ण हूँ तुम्हारा जिसे तुम कहना कहकर बुलाती थी। याद करो उन मधमासों को जिसमें अनंत रास लीलाओं में तुम मेरी सखी। उसने कहा मैं कृष्ण हूँ तुम्हारा जिसे तुम कहना कहकर बुलाती थी। याद करो उन मधमासों को जिसमें अनंत रास लीलाओं में तुम मेरी सखी। मेरा संबल बन दिखाती रही ब्रज को सृष्टि का अलौकिक सौंदर। राधे हमारा प्रेम सीमाओं से परे करता रहा है जग में प्रेम का आवाहन। राधे हमारा प्रेम सीमाओं से परे करता रहा है जग में प्रेम का आवाहन। और प्रयाज बरसों बाद तुम अपनी मौन व्यथा को शब्द दो ताकि तुम्हारी व्यथा के सागर में डूब जाए मेरा अंतर। उसने कहा मैं कृष्ण हूँ तुम्हारा जिसे तुम कहना कहकर बुलाती थी। याद करो उन मधमासों को जिसमें अनंत रास लीलाओं में तुम मेरी सखी। मेरा संबल वन दिखाती रही ब्रज को सृष्टि का अलौकिक सौंदर। राधे हमारा प्रेम सीमाओं से परे करता रहा है जग में प्रेम का आवाहन। और प्रयाज बरसों बाद तुम अपनी मौन व्यथा को शब्द दो ताकि डूब जाए मेरा अंतर तुम्हारी व्यथा के सागर में मेरी अंतिम कविता का शीर्षक है तेरे नाम का इतिहास। ये तेरा ही स्वाभिमान है माँ जिसने सर उठाकर जीने का हौसला दिया हमें। ये तेरा ही स्वाभिमान है माँ जिसने सर उठाकर जीने का हौसला दिया हमें। जब जब मैं भटका चक्का चौंध के गलियारे में, दिव्य स्वरूपा माँ तुम ही उतरी मुझ में दृष्टि भरकर। जब भी मैं भटका चकाचौंध के गलियारे में, दिव्य स्वरूपा माँ तुम ही उतरी मुझ में दृष्टि बनकर। टेढ़े मेढ़े रास्तों पगडंडियों से ले जा कर उचित पथ पर चलना सिखाया तुमने हमें। जब जब अर्थ पर आधारित इस दुनिया में उलझा मैं भौतिक संसाधनों के संग्रह में, तब भोग संग्रह और सुख शांति के बीच के अंतर के महीन सूत्र तुमने बताए हमें। माँ तेरे संस्कारों को विसूरने की ताकत तो नहीं है मुझ में। माँ तेरे संस्कारों को विसूरने की ताकत तो नहीं है हमें। हम तेरे बताए रास्ते दायरे सब पर कायम रहेंगे और सुकून से जीने का रास्ता अमल करेंगे। हम तेरे बताए दायरे रास्तों सब पर कायम रहेंगे और सुकून से जीने का रास्ता अमल करेंगे। मैं बुद्ध तो नहीं माँ पर तेरा पुत्र अवश्य बनूँगा। मैं बुद्ध तो नहीं माँ पर तेरा पुत्र अवश्य बनूंगा। तेरी तहरीरें जिसमें उर्दू की आयतें और मंदिरों की घंटियों के मीठे स्वर फूटते हैं मैं कभी नहीं भूलूंगा। मैं भी रचूंगा एक इतिहास माँ तेरे नाम का। मैं कभी नहीं भूलूंगा। मैं भी रचूंगा एक इतिहास माँ तेरे नाम का। धन्यवाद दोस्तों, ये थी मेरी कविताएँ। आशा है आप सभी को पसंद आई होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।